सो व्हाट्सअप गाइस, तो आप लोगों का फिर से एक न्यू वीडियो में स्वागत है। तो भाई हम आप लोगों को इस बार ना अपने यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को कुछ हटकर आपका केके भाई इस बार बताने वाला है और सिखाने वाला है बहुत आसान तरीका से। एंड आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बहुत ही यूनिक चीज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि बड़े क्रिएटर लोग एनी टाइम उसको अप्लाई करते हैं, ठीक है ना। एंड उसका नाम मैं आप लोगों को बताते समय एक बात कह रहा हूं, प्लीज अगर चैनल पे नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को ऑल जरूर कर लीजिएगा भाई हमारे, क्योंकि मैं ऐसे ही यूनिक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। आप लोग जैसा कहते हो वैसा वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, ठीक है ना। प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मैं आप लोगों से ये बताने वाला हूँ कि आप लोग जो कोई भी साउंड वगैरह हो, फनी साउंड या फिर यूनिक साउंड जो बड़े क्रिएटर लोग अपने मिनी वीडियो में यूज करते हैं, वो साउंड मैं आप लोगों को इस वीडियो में डाउनलोड करना बताऊंगा बहुत आसान तरीके से एंड जस्ट 1 क्लिक में बिल्कुल फ्री, ठीक है ना। प्लीज ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए। तो मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि शुरू से लेकर एंड तक वीडियो में बने रहोगे, तभी आप लोग उस साउंड को जस्ट 1 क्लिक में डाउनलोड कर लोगे। एक नहीं हजारों साउंड, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों से एक बार नहीं 2 बार नहीं 1000 बार कर रहा हूँ, प्लीज चैनल पे नए चैनल जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा भाई हमारे, ठीक है ना। और वीडियो शुरू से लेकर एंड तक आप लोगों को देखना है, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों को ज्यादा टाइम वेट नहीं करता हूँ, लेकर चलता हूँ अपनी फोन की स्क्रीन तरफ। वहां पर मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सिखा दूंगा कि आप लोग मिनी साउंड कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और अपने मिनी शॉर्ट वीडियो में उसको अप्लाई करके अपना वीडियो कुछ इस टाइप का यूनिक टाइप का बना सकते हो एंड मिलियंस में व्यूज ला सकते हो, कुछ खतरनाक सा, ठीक है ना। जैसे बड़े क्रिएटर लोग यूज करते हैं मिनी साउंड एंड जो कॉमेडी वीडियो बनाते हैं उसमें साउंड वगैरह यूज करते हैं एंड लॉन्ग वीडियो बनाते हैं उसमें भी साउंड यूज करते हैं ना। सारा कुछ इस वीडियो में आप लोग को बता दूंगा कि उस साउंड को आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना। प्लीज चैनल पर नए चैनल जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा भाई हमारे। मैं आप लोग ज्यादा टाइम वेट नहीं करता हूँ, तुरंत ही लेकर चलता हूँ फोन की स्क्रीन तरफ, लेट्स गो। पहले गाइस आप लोगों को गूगल पर ये वेबसाइट सर्च कर लेना है, ठीक है ना, माई स्टैन। आप लोग जैसे ये वेबसाइट सर्च करोगे, ठीक है ना, तो आप लोगों को ये जो मैं टाइटल लिखा हूँ आप लोगों को ठीक टाइप से लिखना है, ठीक है। तो जैसे आप लोग ऐसे सर्च करोगे ना, फर्स्ट ही लिंक पर वेबसाइट आ जाएगा, ठीक है ना। फर्स्ट ही ऊपर ये जो है वेबसाइट आ जाएगा माई स्टैन, ठीक है। तो आप लोगों को किसी भी वेबसाइट के ऊपर क्लिक नहीं करना है, सिर्फ यही फर्स्ट वाले वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप लोग जैसे इस पे क्लिक करोगे कुछ इस टाइप का यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा बटन टाइप, ठीक है ना। ये जो है साउंड है सारा, जो भी मिनी में या फिर कॉमेडी में फनी में ये साउंड यूज करते हैं ना बड़े क्रिएटर लोग, यहीं से डाउनलोड करके साउंड को यूज करते हैं अपने मिनी वीडियो में, ठीक है ना। जो छोटे छोटे क्लिप के वीडियो बनाते हैं, फनी वीडियो या फिर कोई भी वीडियो बनाते हैं, इंटरटेनमेंट वीडियो कोई भी ना, तो यहीं से साउंड इजीली डाउनलोड करते हैं बिल्कुल फ्री, ठीक है ना। ये मैं आप लोगों को पहले सुनाकर दिखा दे रहा हूँ, वॉल्यूम मैंने बढ़ा दिया एंड ये जो बटन्स पे आप लोग जैसे क्लिक करोगे, ठीक है ना, तो कुछ इस टाइप का यहाँ पर देख सकते हो, कुछ इस टाइप का साउंड आप लोगों को सुनने को मिल रहा है, ठीक है ना। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ से आप लोग एक नहीं दो नहीं हजारों साउंड डाउनलोड कर सकते हो इजीली, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोगों को फनी भी साउंड मिल जाएगा एंड ढेर सारा साउंड आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। आप लोग समझ सकते हैं जैसा साउंड आप लोग चाहें वैसा साउंड यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना। एक नहीं दो नहीं ढेर सारा साउंड है, मैं आप लोग को अभी दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। स्क्रॉल आप लोग जैसे करोगे यहाँ पर हर एक टाइप्स का एंड हर एक धुन का आप लोगों को साउंड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना गाइस। तो आप लोग इजीली यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो एंड अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा प्लीज़ चैनल को मेरे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया हूँ एंड आप लोगों को ये 100 में 100% अगर आप लोग कंटेंट क्रिएटर हो तो आप लोगों को ये साउंड जरूर ही काम में आ सकता है, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि ये साउंड जो है डाउनलोड कहाँ से होगा, ठीक है। तो आप लोगों को सारा कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स इस वीडियो में आपका केके भाई बता देगा एंड यहाँ टाइटल के ऊपर आप लोग जैसे क्लिक करोगे, ठीक है,
जैसे मान लो यही साउंड मेरे को डाउनलोड करना है, तो आप लोग जैसे क्लिक करो कुछ टाइप का वेबसाइट ओपन हो जाएगा एंड कुछ इस टाइप का ऑप्शन नीचे खुलकर आएगा, ठीक है। तो आप लोगों को बिल्कुल घबराना नहीं है, ठीक है ना गाइस, बिल्कुल ही घबराना नहीं है। एंड शेयर भी कर सकते हैं, लिंक कॉपी कर सकते हैं, लेकिन हमको क्या है डायरेक्टली डाउनलोड करना है हमारे फ़ोन की गैलरी में, ठीक है ना। हमें क्या करना है, डाउनलोड करना है। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो डाउनलोड MP3 करके ऑप्शन आया है। आप लोग जैसे इस पर क्लिक करोगे जस्ट 1 सेकेंड में, जस्ट 1 सेकेंड में हमारा जो है ये साउंड डाउनलोड होगा, फाइल डाउनलोड होकर आ जाएगा, ठीक है ना। तो आप लोग समझ जाइए हमारा जो है डाउनलोड हो गया है। तो आप लोग समझ ही सकते हो, जस्ट 1 क्लिक में, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा एंड तुरंत डाउनलोड हो गया। तो अगर आप लोगों को कोई भी साउंड डाउनलोड करना है, ऐसे ही ईजिली आप लोग करके स्टेप बाय स्टेप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना। तो कोई भी डाउट हो कमेंट जरूर करिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बवाल तरीके से। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा भाई, हमारा लव यू ऑल गाइस।